हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो वीडियो में बढ़ने से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हमारी वीडियो का टॉपिक है ब्रेक पैड पे। तो ये देखिए, हमारे पास कस्टमर एक गाड़ी लेकर आए हैं, किया सेल्टॉस। तो इसमें क्या है कि उनका कहना है कि जब गाड़ी चलाते हैं और ब्रेक मारते हैं तो ब्रेक पैड जो है बहुत भयंकर आवाज़ करते हैं और चीं-चीं की भी आवाज़ आती है और ऐसा लगता है जैसे पहिया बहुत चिपक के चल रहे हैं और बहुत हीट भी पहिया होते हैं। तो हमने क्या किया, गाड़ी को लिफ्ट में लगा के इसका पहिया खोला। इसके जब ब्रेक पैड खोल के हमने बाहर निकाले तो आप देख पा रहे हैं कि इसके जो कैलिपर पिन होती है वो बहुत भयंकर तरीके से जाम है। इसमें क्या है, जो ग्रीस होती है, ग्रीस पूरी तरीके से सूख चुकी है और इसमें जो रबड़ होती है वो भी गल गई है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। अच्छा क्या है कि जब अगर इसमें ग्रीस नहीं होगी तो ये मूवमेंट नहीं हो पाएंगे, तो और मूवमेंट नहीं हो पाएंगे तो ये ब्रेक पैड एक ही जगह चिपके रहेंगे। तो इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए। जब हम ब्रेक पैडल दबाएं तब ब्रेक लगनी चाहिए और जब हम ब्रेक पैडल छोड़ दें तो हमारे पिस्टन वापस आ जाने चाहिए और ब्रेक पैड अपना डिस्क पे गैपिंग बना लेना चाहिए। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। तो चलिए इसको हम क्या करेंगे कि इसके ब्रेक पैड को अच्छे से रेगमाल मार के इसमें जो लाइनिंग है इसको ख़त्म कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसकी ब्रेक लाइनिंग जो है ख़त्म कर ली। अब हमने इसमें आयलिंग ग्रीसिंग कर दी, इसको अच्छे से ग्रीसिंग कर दी। ग्रीसिंग करके हम ब्रेक पैड को अब देखिए इसमें फिक्स कर रहे हैं। ये देखिए ब्रेक पैड मैंने इसमें दोनों ब्रेक पैड फिक्स कर दिया है। ये एक आगे वाला मैंने फिक्स कर दिया और ये देखिए अब मेरा पीछे वाला, ये दोनों अच्छे तरीके से मैंने ग्रीस करके फिक्स कर दिया। अब इसमें हम लगाएंगे आप कैलिपर पिन। तो कैलिपर पिन जो है मैंने इसको अच्छे से पूरा क्लीन कर दिया। क्लीन करने के बाद फिर इसमें ग्रीस लगाएंगे। ग्रीस लगाने के बाद आप इसमें देख पाएंगे कि जो हमारे कैलिपर पिन है ये ईजिली तरीके से मूवमेंट हो पा रहे हैं। इसमें अब ये पकड़ नहीं बना रहे। पहले क्या था, ये बिल्कुल भी हिल नहीं रहे थे, इसको बहुत ताकत से लगा के निकालना पड़ा था। तो ये देखिए, ये दोनों हमारे लग गए कैलिपर पिन ग्रीस लगा के। अब ये देखिए, आप इसको भी देख पाइए कितने ईजी तरीके से मूवमेंट हो पा रहा है। तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर क्या करेंगे, हम इसको कैलिपर पिन पिस्टन को लगाएंगे जिसमें पिस्टन होता है। तो ये हमारा रहा कैलिपर पिस्टन। कैलिपर पिस्टन लगाने के बाद इसको हम अच्छे से फिटिंग कर लें। अभी क्या है कि मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, इसकी वजह से दोनों हाथ से इसको नहीं लगा पा रहा हूँ। तो ये देखिए, फिर मैंने इसको जो है अच्छे से बैठा के 14 नंबर बोल्ट से इसको मैंने टाइट कर दिया। और टाइट करने के बाद ये देखिए हमारे डिस्क रहे, इसमें डिस्क में लाइनिंग आ गई थी तो मैंने इसकी टर्निंग कर दी, जिसकी वजह से बिल्कुल नई हो गई है। तो गाड़ी अब हमारी पूरी कंप्लीट है। अब हम इसका पहिया बांधेंगे और पहिया बांध के अब हम गाड़ी का ट्रायल कस्टमर के साथ करेंगे। अगर गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई तो हम कस्टमर को डिलीवर कर देंगे।